वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग जानेंगे सभी मसालों को हिंदी और इंग्लिश में। जीरा, कमिन सीड्स, हल्दी, टर्मेरिक, धनिया, कोरिएंडर सीड्स, सौंफ, फनेल सीड्स, सरसों, मस्टर्ड सीड्स, मेथी, फेनुग्रीक सीड्स, काली मिर्च, ब्लैक पेपर, इलायची, कार्डेमम, दालचीनी, सिनामोन, लौंग, क्लव्स, लाल मिर्च पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, तेज पत्ता, बे लीफ, हींग, असाफोइटिडा, कलौंजी, नाइगेला सीड्स, जायफल, नटमेग, जावित्री, मेस, अजवाइन, कैरम सीड्स, खसखस, पोपी सीड्स, केसर, सैफरॉन, अदरक, जिंजर, कस्तूरी, मस्क, नमक। सॉल्ट। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।